ହେଲା ରେ ବୁଆ କଲେ କଲେ ପ୍ରେମ ହେଲା କିଏ କାହାର ସାଙ୍ଗେ ଉଦଲିଆ ପଲାଲା ଯେ ମୋର ବୁଆର କାଁ ଗଲା मोर बुआर काहे गला केभनु इटा फिर तुमके प्रेम ही बसला न ना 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 मोते प्रेम ना होई से जन का से उदलिया पोले गला कि निकल रात तमर का गला नहीं किछि ना एटा भुजीटे मिसि गला कि नि तमे काना लुकौ छ इटा किछि न एटा लुंगीटा टाइट करथिली काना लुकौ छ ई बुआ रो तो काना लुकौ छ काना किछि ना लुका बार जल्दी काढ भ के काना फिर काना नहीं नहीं किछि फिर देखबो जल्दी काढ रो रो इटा है काना इटा है हला ई भाई कब सिर्फ तुमके का हो छ भलो छ त तमे बागो नहीं करे मते एंता पूरा कम माने मोर छाती भीतर ने का पूरा जाकी ही करी ओछे हेती लगी जा टिके टिके खापने खापने मारू छे जी मत छाल जे तुमके कफ ही गला के अरे बुआ जी केन डॉक्टर नु लेखै छ इटा हट बेड़ी टार केन डॉक्टर नु परे लखाबू ए मते बेड़ा बाबलू का जे डॉक्टर नु लखामी गुटे डॉक्टर नु लखामी जे पहिला तार फीस टा नेबा 150 टका आर 100 टका कफ सिरप ते लखबा हेत की टका के नु पाबू कह तो एती लगी टा जन ना से पान दुकान जेन महेंद्र नु ए तन्नु आनी आइ छ 30 टका लेखा भाई महेंद्र कथा तो कहला कहला सेटा पे नी पाला जे ई कफ सिरप फिर बिकी बसला न उस दुकान हां ठीक कला तार मार्केट ने चलला बेले का करबा इटा ना बिकी बसबा जे 250 टका दी करी कि 150 टका दी करी तमे इटा कफ सिरप पियो जे बिना डॉक्टर देखे करी हां इटा के कहला हमें भकुआ का जे ये 100 टका दी करी घिनमु इटा पांटेला मन को ने के 30 40 टका ती मिली जाउ छे तुमके लासरम लागु छ कि नी 30 40 टका थी जदी हे 100 150 टका रे बिकु छे बेले हडा एक्सपायरी डेट भी पलेथिबा उसो खराब ता हितबा तुमर माझी मानकर चलन ने का के भी बुझी ना पारत जदी काना टिके रेड हे गला ने का उइल लहसुन की हल्दी मिर्चा पातल घंटा घुटी जदी रेड हे गला बेले तो पूरा ने कह पूरा केनता कर दे घर के इटा टिके रेड ता कम होछे जे तुमके भल ना लागबार हैं भल ना लागबार के कह तो माझी कथा गुटे लागसी जे ठीक होछे कफ होछे जे तुम कफ सिरप आनी करी पीलो सेटा मैं बुझू छे जे तुमे ई तो डेली से बाड़ फ्लू हेले केनता कुकड़ा माने झुमरु तो तुमके हेंता झुमरु छ काम धंदा तो किछि जीवानी झुमरी झुमरी करे घरे जेते बेले देखो पड़ी छन काना चली छे किछि नै चली काना आर चलता जे नै भल ना करबार का कहतो ती माड़ो नु त्राही पाई छु जे टिके भल नै मुई माड़ो नु त्राही पाई छे कि तमे ना ना ओ है एंता पर से सबके सामने ती लाइलु जना करसु जे सुनले लोग बा का बोलबे रे कहतो तो ते पिटले कान भल है मोते पेरी पिट बुझेटा जे मते डाउट लागु छे ई कफ सिरप तमे का करी पिउ छ बेकार की 30 टका दे करी इथुन लगी बुझलु कि नाहले मी बेड़ा काहे जे पीती केते दिन हला ना तुमके कफ आर खासा होचे हेई गला ना एटा 3-4 मास अड़की हेतरा लगे हमर हे घर पछाड़े जन पड़ी छे बोतल माने मुई भाबुतली घाटा सारा लोग के कफ होचे जे हमर ही ना का पकोचन जागा नि मिलबार देखला बरे तमे निजे का पी पी डा पकोछ ठीक तो करू छे कन हारे फिकमी क्या कहतो घरे पकौ छे गोदौ छे एटा पर लु आटी ना प्लास्टिक वाला के पर दे देमे कि नी बिना खासी रे कफ सिरप पीले नहीं गाइडे 20 है तमे केनता नहीं मानबा 20 है ती बेरी पागल पुगले हेलु कारे माइजी मोर ऊपर चढ़ी करी फिर कथा कहउचे देख इटा 20 के नाडु एला कहतो इटा हमर से सान बाबू के पिउथिला के नी कह बले हटा हमें 20 पिउथिला के पिउथिला जे एटा डॉक्टर देखि करी पिउ ओ हो मन डॉक्टर तो से पूरा महापुरु आने कैसे डॉक्टर लेखि देबा बेले तेर तार कलम ठिकाना होचे जे बुआ जदी डॉक्टर लेखि देबा बेले सेटा किछि नहे ने के और आमे घिनी आनमु बेले इटा 20 हे जाउची अरे जे एटा 150 टका लेक्सी से भल डायरेक्ट इटा 30 टका दे मिलुचे बोले दुकान केनता टा भी बिकुतबा सस्ता तमे जो फिरे आनबो जो काहे फिरे आनबो इटा इबा पैसा दे करी इटा फिरे आनबा देख तो मैं जी ए पातल घंटा भी जा तो रेड हे गला न बोली फिरे आनबो बोलबो जो तो मते जहा लागु छी इटा मदर बदलाथि तमे इटा स्टार्ट करी बसलो न नहीं तू जाना स्टार्ट फाट नहीं इटा मी इटा काहे फिकमी कह तो मत पिउथुला जे बुझी पारुथली जे निशा लागु छे जे एंता पिटा मरा करूथुला कि सुना पुना बिकी बुका करी खाउथला जे सारा मुई बुझी पारुथनी ई जन झुमरु छ मते जहा लागु छे इथरर माडे झुमरु छ तमे झुमरु नै झुमरा झुमरी किछि नै ता मते ठंडा आइ छे मोर कफ होचे बोली मी टिके टिके पिउचे नाले मी काहे पीती इटा भगवान मत छाड़ी देला फेर ई कफ सिरप फेर रात कोलानो भगवान भगवनी के डाकले नो का करबे ता काहे नाटक कर जामी तो किछि नै करबार नाटक कोलानो छुआर कोथा टिके भाबत का करी एंता हुछ ई छुआटा जन पिउतिला ता कना तार असुविधा होतिला छुआ भी तो पिउतिला बुआ भी पीला जे काहे गला तू ये छाड़बो कि नहीं कहता नहीं छाड़े मुई
তোর মনে মনে হ্যাঁ মোর মনে মনে যে দিন মদ পিউথুলু কম সে কম মার ধর খাই করে শুথুলু হেলে এটা পিলা দিন ফের মনে ঝগড়া করি বসুন ন ডেলি ডেলি ঘরে গুটে আমার অশান্তি ইটা কিছু অশান্তি নাই তা পিলে শান্তি হউছে তুই কানা জানছু কত এ ছুয়া গুটে আমার পাঠ পড়ুছে সদাবেলে আসি করে রৌড়ুছ ঘরে হে কানা পাঠ পড়বা ABCD सब पढ़वा इटा तो अभी तो इंग्लिश ती लिखाई छी किछि ना हेंता प्रॉब्लम ना हमी नहीं छाने बेले ना जाने ता पीमी बेले पीमी बाबू जान हाले मन खराब नहीं फिर 20 रे बाबू का करी नी सुन इटा 20 केनता हवा कहतो इटा केनता आरु केन आरु 20 ला कहतो कते फेर रौड़छु अरे उसोटा उसो दुकाने मिलसी पान दुकाने नहीं मिले और उसोटा के उसो बागिर पीछन तू तो बुतल बुतल पिउछु दिन को उसोटा उसो दुकाने अनबु बेले 100 टंगा बुझलु ने ए पान दुकाने अनबु बेले 30-40 टंगा ते मिली जाउ छी पागल हेला न माजी मुई पागल हेली न उल्टिया तमे पागल हे जबो इटा पी पी केन दिन मुई पागल हे गले एकदम तिमुर संगे पलाबु ने के कथा कहूची हां टेंशन नहीं जिमी हाथ धरी करी त बिहा हिचे बेले जाही गले भी 7 जन्म तक संगे जिमी यार भुक्ति में तमकी अब नहीं जा तू के कहतो बेले तमे इटा पिउ तुबा नाटक करथु हां पिउ तिमी नाटक करमी पाला नहीं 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 इटा जदी मी नहीं पीमी आज नि मोर हाथ गुड़ थरी जीवा बुझलु ने केनता ही जिमी पूरा बेले भाबो केनता आदत पालला न जे तमे मोहनी कर देला न ई तमकी इटा जोहर है इटा जोहर तमे केनता नहीं बुझी पारबार दियो तो इटा की नहीं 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 माझी मारी दे मी पूरा नहीं मुई नहीं जा बेले नहीं मुई इटा पीमी ए दे माझी दे मारी दे घुटे दे नहीं माझी पूरा ए माझी मुई नहीं बोल नहीं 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 माझी तू किल्ला गोगा नहीं कर अरे এটি কোন পাটিতুণ্ড শুভুছি লাগুছে স্বামী স্ত্রী ভিতরে কিছু ঝগড়া চালিছি চাই তো দেখে কানা মুই যেনটা থরে কইছি নে কে সেটা বার বার কହୁছি तोर मने मने खर्च আরে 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 সেটা কোন হইছি ई मैडम देखो तो मत पिया छाला इटा गुटे फिर काना गुटे नाटक कला ना সেটা কোনটা দেখি किछि नहे मैडम देवे मैडम कोनटा टिके दियो मु देखे सीखी ना तो थे से कॉलेज गला लेकिन कफ सिरपटा কোন হইছি তোমার किछि नहीं है मैडम मत पिया छाला के इटा पी करी कुकुरा एंता झुमरू छे अरे हमर घर पछाडे देखबे जोन केते बोतल ग दै छे जी को डॉक्टर प्रेस्क्राइब करचंदी एटा प्रेस्क्राइब बेले काना मैडम अरे डॉक्टर जोटा लेखि की दियंदी एटा किछि डॉक्टर लेखा लुकी नहीं से मैडम ई महेंद्र पात दुकान थी मिलु कफ सिरपटा पान दुकान रे मिलुची हां मैडम 30 टका थी आनी करी बिकु छे हे आगो तो से पान दुकानी को पुलिस रे अरेस्ट करबा कथा एटा स्लो पॉइजन टा धीरे धीरे तुम बॉडी को पूरा अकामी करी चलिबो काई तुमे 30 टका दे की सस्ता रे आनी की निज देह को खराब करूछ ई बा स्लो पॉइजन धीरे धीरे मरी जिबरे पोटोगिना का करी एंता हुचु तुई आज सिना 30 टका पाउछ तुमे दुकान रू गोटे किनी आनी की पी दोछ काली 30 टका पाइबनी स्त्री रो गहना ने की बंधा पकेबो घर बिक्री करिवो सेति की जदी न हैला तुमे फिर बाहर जाय की पिटमरा करिवो तो सेटा गोटे बड़ क्राइम जानिछ तापर जेल जीवो ई बा इंता फेरी हसी यहाँ बे बुझलु हां मैडम मुई बुझौतली जे तते पिता लागुतला हां जे मैडम टिके एतका पढ़ा लिखा जे बेले मते असिकित भाबुछु नहीं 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 ती भी टिके बुझौछु 2 क्लास पढ़ीछु जे काला तोर भी बुद्धि ज्ञान टिके अछि हां मैडम आइटानु मी यार इटा नहीं पिया बुझलो कि नहीं कसम खाउचे मैडम इटा ने का बिल्कुल बिल्कुल आमी नहीं पिया जदी दरकार पड़बा मते अति रु अति जदी खांसी की कफ हेबा बेले ने का डॉक्टर निके दुहेजी मार एकला नहीं जाला दुहेजी मु प्रेस्क्रिप्शन की का बोलो की प्रेस्क्राइब हेती लिखबे डॉक्टर तारपरे जे आनमे तारपरे जे मैं पीमी आई थानु धर में जीती इटा तोते देली बुझलु फिकी देबु इटा तू देखले तो आज्ञा बिना डॉक्टर प्रेस्क्राइब रे आमे जदी कफ सिरप यूज करूचे सेटा होची हम देह प्रति बहुत क्षतिकारक हम जदी आरो अधिक जरूरत अछि हमको आमे डॉक्टर पाखु जिबा डॉक्टर प्रेस्क्राइब कल्ला परे एटा आमे यूज करबा बिना जरूरत रे जदी आकु आमे आदत पकेबा एटा होची शरीर पई स्लो पॉइजन